कम लगा जोर। थोड़ी कम कर लेने आर पार ले। जाना दिखा महिंद्रा 575 DI XP प्लस। नागन बन जाएगा नागन। ट्रैक्टर पूरा खुल रहा। अच्छा भाग भी सकता है ज्यादा। महिंद्रा ट्रैक्टर खड़ा हो गया, संपन्न बन जा पूरी। बेहतरीन परफॉर्मेंस है भाई 575 ट्रैक्टर की डंपर पे। महिंद्रा 585 XP का पहला मॉडल है, 21 मॉडल। पावर प्लस में है भाई। छोटा है ट्रैक्टर, छोटा है ड्राइवर। बेटा रुकन ना दिए। इसको तो जान काट है। दब गया ये टोर। चल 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 चल। बेटे ये ऐसा हो रहेगा कमाल। यह डेट की बात हो, सौरे में डेट बहुत है। तीसरे में लाऊंगा। पहले में लड़ा दिखे। पहले में दूसरे किलो में। कौन सा 75-85? में नहीं सूख गया 75। हाँ बस ये फुलाओ। वजन भी 70-80 क्विंटल के करीब होगा। अच्छा जी चल बेटे।
नहीं भाई जितने का हो है रिकॉर्ड इंजन के साथ करवाऊंगा तेरा जो 40 का है मैं 30 करवाऊंगा। हाँ भाई बोरा तो ही पाया भाई। बाहर का सिक्किट लगा के ड्राइवर इस ट्रैक्टर ने लगे मले में भाई हैं ले आएंगे हल्का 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 ताजी मट्टी है यहाँ भाई सादे हैं। अरे इतनी हिम्मत करके ले आए यहाँ भी पुराना मॉडल है या नया मॉडल है दोनों 585।